So reproduction consisting of two words, re and production. Re means again, production means to make, that is to make something which is already there, which was already there. You cannot produce a thing which was not there. You cannot simply think, यार I want to make dinosaur. तो आपने एक भैंस को लेके कुछ करा डायनासोर बन गया, ऐसा नहीं हो सकता. डायनासोर कैन ओनली बी प्रोड्यूस फ्रॉम ए डायनासोर, विच इज नॉट पॉसिबल बिकॉज देयर नो मोर डायनासोर्स नाउ. एंड बफेलोस कैन बी प्रोड्यूस, ठीक है. तो ये लिखा है रिप्रोडक्शन इज डिफाइंड एज अ बायोलॉजिकल प्रोसेस इन विच एन ऑर्गेनिज्म कैन गिव राइज यंग वन दैट इज ऑफस्प्रिंग सिमिलर टू इटसेल्फ. और ये किसको मना रहे, जो है उस जैसा, सिमिलर टू द थिंग विच वी ऑलरेडी. So we can instantly put it in. Yes. Sir, voice is not clear. So in fact, we can say that reproduction is a process of production of one's own kind. Is it clear now? Or pass here? Oh, actually, I put the mask. That is why. Okay. तो प्रोडक्शन ऑफ वन ओन काइंड जो है उस जैसा दूसरे बनाने को हम कहेंगे रिप्रोडक्शन. एंड इट इज अ यूनिक प्रॉपर्टी ऑफ लिविंग बींग्स. वी कैन पुट इट इन दिस वे दैट द रिप्रोडक्शन इफ एट ऑल इज देयर इट इज शोन बाय द लिविंग बींग्स, बट इट इज नॉट नेसेसरी दैट एवरी लिविंग बींग विल शो रिप्रोडक्शन. नाउ व्हाट आर द टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन. रिप्रोडक्शन बाय लॉ डिफाइंड डिवाइडेड इंटू टू टाइप्स, ये तो आप पढ़ते हैं राइट फ्रॉम सेवेंथ एट क्लास, दैट इज असेक्सुअल and sexual reproduction. Now again it is interesting, the old reproduction, the oldest type of reproduction, the primitive type of reproduction, the simplest type of reproduction is asexual, but what we are naming it by the sexual reproduction. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो नहीं है वो असेक्सुअल है. तो मतलब पहले आपको ये मालूम करना पड़ेगा what is sexual, then only you can define that type. Which is not sexual, that is called ये पता नहीं ऐसे ऐसे टर्म्स होते हैं, है ना. एनी वे इट मस्ट बी दैट द लिविंग बींग्स मस्ट हैव ऑब्जर्व सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फर्स्ट, दैट इज वाई दिस इज द डेफिनेशन का. तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या है. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज द काइंड ऑफ रिप्रोडक्शन इन विच टू डिफरेंट गैमिट्स आर इन्वॉल्व. नाउ गैमिट्स आर ऑल्सो नॉट नेसेसरी बी डिफरेंट, बट टू गैमिट सही है, टू गैमिट सही. दे मे बी आइसो गैमिट एक जैसे हो सकते हैं, दे मे बी हिट्रो गैमिट, दे मे बी डिफरेंट टाइप ऑफ गैमिट, बट देर आर रिक्वायर्ड टू बी हैव टू गैमिट्स, मेल गैमिट एंड अ फीमेल गैमिट. इन द लोअर ऑर्गन, नंबर ऑफ लोअर ऑर्गन, द गैमिट्स आर सो आइडेंटिकल दैट वी कांट इवन डिफरेंशिएट दैट विच वन इज द मेल एंड विच वन इज फीमेल, ठीक है. सो दे आर नॉन एज आइसोगैमिट, द कंडीशन इज नॉन एज आइसोगैमिट. एंड हेटरोगैमिट में जनरली द मेल गैमिट्स आर स्मॉल एंड द फीमेल गैमिट्स आर लार्ज, बिकॉज द फीमेल गैमिट हैज टू स्टोर सर्टन अमाउंट ऑफ फूड इन इट फॉर द इनिशियल ग्रोथ, है ना. जब तक ये इट इज नॉट रीचिंग टू द लार्वल स्टेज और इट इज नॉट रीचिंग टू द इफ इट इज विविपैरल, देन इट इज नॉट अटैच टू द बॉडी ऑफ होल्स, बॉडी ऑफ व्हाट यू कॉल यूट्रस to start drawing its ovulation. So if two gametes are involved, then it is sexual. And if the gametes are not involved, it is asexual. Okay? Now asexual reproduction is the one in which gametes are not involved. Gametes are not involved. Number of times we define sexual or asexual reproduction in that way that the sexual reproduction required two individual, one is male and another is female. That definition is a misleading definition. There are organisms which are bisexual, mostly flowers, most of these plants which are there, in which the male and female flower both are found even in the same flower. Male and female organs, that is the anther and stigma, are found in the same flower. So why it will need a padosi or adosi or any other partner somewhere else? It is self-sufficient to carry out its reproduction. So if you say that the sexual reproduction involves two individuals, it may be misleading.
But if you say that it required two gametes, it is correct. And if you again say the sexual reproduction required two different gametes, again it may be misleading. Because in the lower of the number of organisms, the gametes are identical and we have to call them as a isogametic condition. So, इन चीजों का ध्यान रखेंगे. बुक में डेफिनेशन कुछ ऐसे ही दे रखी है. व्हाट कैन आई डू, आई हैव नॉट रिटन द बुक. एंड ट्वेल्थ क्लास पास कर रहे हैं तो यही बुक के अंदर जो डेफिनेशन दी है वही पढ़ना पड़ेगा. तो हम पढ़ देते हैं क्या लिखा है वहाँ पे. द ऑर्गन इज ऑफस्प्रिंग ग्रो मैच्योर्स एंड टर्न. ये तो वी आर जस्ट यस्टरडे आई हैव मेड द लाइफ साइकिल, बर्थ, ग्रोथ, एडल्ट एंड ओल्ड एंड डेथ. तो ये अपन ने बना दिया था. तब फॉर द कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ, व्हाट इज द नीड ऑफ रिप्रोडक्शन हमने पढ़ लिया था. And how variation comes, that it is talking about that principle of inheritance of the variation that we will study in chapter 5. There are large diversity in the biological world and each organism has evolved its own mechanism to multiply. Amoeba has its own method of reproduction and we have our own method of reproduction. Amoeba is lucky that it has more number of methods of reproduction. वो तो स्पोर भी बना सकता है, वो तो बाइनरी फिजन भी कर सकता है, वो तो मल्टीपल भी कर सकता है. एंड समटाइम इट इज इवन शोज बडिंग. बट वी आर नॉट एज फॉर्चुनेट, वी हैव ओनली वन मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन. ठीक है. देयर आर सम ऑर्गेनिज्म विच शोज मोर देन वन टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन. टाइप तो दो ही होते हैं, सेक्सुअल एंड रिप्रोडक्टिव. एंड उसमें भी मोड्स जो है दे मे हैव मोर देन. तो देयर इज अ डाइवर्सिटी, देयर इज अ ग्रेट वेरिएशन. The organisms, it किस पे depend कर रहा है, that is depending on the organism's habitat, its internal physiology and several other factors collectively responsible for how it will reproduce. So you cannot expect a unicellular organism to have the sexual organs and it will have sexual reproduction. ऐसा भी नहीं कह सकते हम कि unisexual organisms will never have sexual reproduction. Paramecium shows sexual reproduction, though it is unicellular. Number of bacteria show reproduction, sexual reproduction. We are not very clear to call them as a sexual reproduction because वो अनजाने में हो जाता है कि क्या कहते हैं, क्रोमोसोम एक बॉडी से निकल के दूसरी बॉडी में चले जाते हैं. तो दैट में भी आई डिफरेंट थिंग है ना. तो जो भी है, तो हम ये नहीं कह सकते वी कैन नॉट ड्रॉ ए लाइन के साथ सेक्सुअल विल बी शोन बाई यूनिसेलुलर एज सेक्सुअल विद द मल्टी सेलुलर. इवन द प्लांट्स आर शोइंग एज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. इवन स्टारफिश इज शोइंग एज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय प्रोसेस ऑफ रीजनरेशन. There are many other also which are showing asexual reproduction, those who are multicellular. So, we can say that asexual is only shown by the unicellular organ, and we cannot even say that the sexual will always be shown by the multicellular. And just now I show that even paramecium, which is unicellular, can show sexual reproduction. So, there is a great diversity. And we must clearly understand all these variation, all these diversity, which organisms have evolved in their life, that is coming a way of mutation. Again, so mutation kab kisme kaisa ho jaye, we cannot say. Okay, based on whether they are participating of one organism or two, process of reproduction is of two types. Galat ho gaya na dekho. क्या कह रहा है? अगर one individual participate कर रहा है तो वो asexual है, दो कर रहे हैं तो sexual है. लिखा है देखिए, when offspring is produced by single parent without involvement of gamete formation. हमारे हिसाब से मेन लाइन क्या होनी चाहिए? If it does not involve gamete. अब बच्चा अगर आधा लिख के आ गया कि if it is born by single parent, it is asexual, गुड गोबर हो जाएगा. ठीक है. So you have to be very, very, very clear about your answer that asexual reproduction does not involve gamete and sexual reproduction involve gamete. The gamete can come from one parent or two parents. Mostly it is come by two different parents, but plants ke andar aisa nahi hota hai, na? And there are number of hermaphrodite organs which are bisexual, which have both the gametes present in their body, and they can even show sexual reproduction by single individual. When two parents, that is opposite sex, participate in the production of reproductive processes and also involve fusion of the male and female gamete, it is called sexual reproduction. So things are clear to you. मैंने अच्छे से elaborate कर दिया आपको किसको sexual कहेंगे and what is known as asexual. Okay, now we shall throw light on asexual reproduction. So definition is already clear. Asexual reproduction is not involving any
फॉर्मेशन ऑफ गैमेट, फ्यूजन ऑफ गैमेट, फर्टिलाइजेशन एंड फर्दर डेवलपमेंट. प्लीज म्यूट योरसेल्फ चिल्ड्रन. ओके, तो ये चीज है ना. तो देखिए, इन दिस मैटर सिंगल इंडिविजुअल दैट इज द पेरेंट इज केपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग और ऑफस्प्रिंग, ये डेफिनेशन गलत हो सकती है. आप इन्वॉल्व लिखिए, इट डज नॉट इन्वॉल्व गैमेट. एज अ रिजल्ट ऑफ द ऑफस्प्रिंग देर आर प्रोड्यूस नॉट ओनली आइडेंटिकल टू वन अनदर बट दे आर एग्जैक्ट कॉपीज ऑफ देयर पेरेंट. अब ये एक अमीबा है, इट हैज गॉन इट्स ओन न्यूक्लियस. अमीबा हैज ग्रोन अप टू अ सर्टेन साइज, न्यूक्लियस डजंट ग्रो. देन व्हाट हैपेंस, द न्यूक्लियस विल अंडरगो कैरियोकाइनेसिस, माइटोसिस वाला. ठीक है, तो माइटोसिस वाला डिवीजन होगा इसका, डबल शेप पे दिख रहा है आपको. एंड देन द टू यूकेरियोट्स का फॉर्म लेटर ऑन विल बी एग्जैक्टली सेम. द जेनेटिक मेकअप ऑफ दिस न्यूक्लियस एंड जेनेटिक मेकअप ऑफ दिस न्यूक्लियस और द जीन कॉम्बिनेशन ऑफ दिस न्यूक्लियस एंड द जीन कॉम्बिनेशन ऑफ दैट न्यूक्लियस विल बी एग्जैक्टली आइडेंटिकल. व्हाई? बिकॉज दे इन्वॉल्व व्हाट टाइप ऑफ डिवीजन, माइटोसिस. तो माइटोसिस में डिवीजन आने के चांस नहीं है, देयर इज नो प्रोसेस ओवर, देयर इज नो फ्यूजन, नथिंग होता ही नहीं उसके अंदर, है ना. एक टू एन सेल टू एन बनाएगी, एन है तो एन बनाएगी, देयर इज नो चेंज. So, since the genetic makeup is not changed, the two nuclei which are formed are exactly alike. So, we have a new word for them. What is the word? Clone. What is the definition of clone? हमारी बुक में जो डेफिनेशन लिखी है वो ही पढ़ना है, वही लिखना है. भाई जो गलत पढ़ा है सही पढ़ा है, एनसीईआरटी ने पढ़ा है हमको वही लिखना है ना. बिकॉज आवर टॉपिक गोज गॉड नोज वेयर ऑल, है ना. और मैंने आपको कुछ एग्जांपल दिए थे ऐसे ऐसे वाले, तो आप अपना वही लिखे विच इज रिटर्न. बिकॉज वेन अ टीचर इज गेटिंग द आंसर शीट फॉर इवेल्यूएशन, दे गेट द आंसर फ्रॉम द बुक इटसेल्फ. तो बुक में अगर लिखा है कि जेनेटिकली एंड मॉर्फोलॉजिकली, क्या लिखा है देखिए, क्लोन की डेफिनेशन डिस्क्राइब एज मॉर्फोलॉजिकली एंड जेनेटिकली सिमिलर इन डिटेल. जेनेटिकली इंडिविजुअल सेम है तो मॉर्फोलॉजिकली हो गई हो, तो एनाटॉमिकली भी लिख लो, बिहेवियर वाइज भी लिख लो, सभी लिख दो, फिर क्या नंबर ऑफ क्रोमोसोम भी सेम रहेंगे. तो इफ इट इज हैविंग सेम जेनेटिक मेकअप इट विल बी एग्जैक्टली सेम, बट वी हैव टू राइट दिस वे ओनली बिकॉज इट इज गिवन इन द बुक. सो हमारी डेफिनेशन क्या हुई क्लोन की, एज इट इज गिवन इन द एनसीईआरटी बुक, दैट इज इट इज अक्रॉस इट इज it involves those organs which are genetically and morphologically identical. Again, so genetically and morphologically identical individuals are known as clones. और वो कैसे बनेंगे? Clones can never be produced by sexual reproduction. Can human produce clone? आपने सद्दाम हुसैन का नाम सुना होगा? सद्दाम हुसैन नहीं नाम सुना? Oh, you all are very lucky. सदाम हुसैन का नाम नहीं सुना आपने, तो थोड़े दिनों बाद वाली पीढ़ी तो बिन लादेन को भी नहीं जानेंगे. anyway, क्या करना है, हिस्ट्री ज्योग्राफी जीके. आपने डॉली शीप का नाम सुना? डॉली शीप का नाम सुना आपने? टेस्ट ट्यूब बेबी नहीं, आपने टिश्यू कल्चर का सुना है? हैव यू हर्ड ऑफ टिश्यू कल्चर? वी विल स्टडी अबाउट टिश्यू कल्चर इन द चैप्टर 9. चलिए हम बताते हैं. एक हाँ, कौन है ये? आयुष, उन्हें तो सुना ही होगा. हाँ, तो डॉली भेड़ बनाने के लिए क्या किया था साइंटिस्ट ने, उसके अडर में से, अडर का कहता हूँ जो ब्रेस्ट होता है, उसमें से कुछ लिविंग सेल्स निकाली. एंड दो सेल्स वर, किस वाली शीप से निकाली जरूरी नहीं, उसी शीप से निकाले, किसी भी शीप से निकाली, दे वर देन implanted into the uterus of Dolly's mother. ठीक है, uterus of mother she. तो the adult cells are actually two N cells. और जो zygote होता है two N होता है after fusion from the male and female gamete. So this cell is also two N cell and it has reached into the uterus. Some
इंडक्शन, सम टाइप ऑफ इंट्यूशन हैड टू बी गिवन, जो भी कुछ देना था वो उन्होंने दिया साइंटिस्ट ने, एवरीथिंग इज नॉट क्लियर टू अस, हर चीज जब बताई नहीं जाती नहीं तो हर कोई डॉली बनाने लग जाएगा गर्गन में, ठीक है। तो वो कुछ करने के बाद में क्या हुआ, दैट द टू एंड सेल विच हैज टेकन फ्रॉम द अडर ऑफ ए शीप प्लेस्ड इनटू द मदर शीप, मदर शीप्स यूट्रस, आफ्टर सम टाइम इट स्टार्टेड डिवाइडिंग है ना, तो उसके एक सेल से दो चार आठ सोलह उन्तीस एंड देन स्लोली इट हैज मॉडिफाइड इनटू अ शीप एंड आफ्टर दैट टर्म, जो कि टाइम होता है शीप के अंदर, आफ्टर दैट टर्म अ बेबी शीप वॉज बॉर्न एंड दैट शीप वॉज नेम्ड एज डॉली। Dolly was exact copy of its mother because it was cloned. Why? Because the genetic makeup of that sheep, sheep कैसे बनती है ऐसे हमारा, उसके से भी sheep के ऐसे। तो ये sheep से जो Dolly sheep बनी, वो exactly similar to its mother. मतलब जो कलर उसका है सिमिलर का, मतलब क्या सारी धीरे एक दूसरी कलर वाले का फर्क होता है, बच्चा तो बच्चा ही रहेगा छोटा ही रहेगा, तो द जेनेटिक मेकअप एग्जैक्टली सेम मींस इफ आई कैन से दिस पर्टिकुलर शीप वाज एबल टू रेजिस्ट अ पर्टिकुलर डिजीज तो वो भी होगी, इफ दिस वाज एबल टू डाइजेस्ट अ सर्टेन काइंड ऑफ फूड वो भी कर सकेगी, इफ इट इज एबल टू डू समथिंग स्पेशल विच इज फाउंड इन दैट तो उसमें भी रहेगा। तो क्लोन कैन इवन बी प्रोड्यूस्ड इन द मैमल्स, तो अगर इसमें हो सकता है तो इंसान में क्यों नहीं हो सकता, हो सकता है, बायोटेक्नोलॉजी इसके स्कोप देती है, लेकिन एथिकल साइंस ये कहती है कि इट इज नॉट अलाउड, आप इंसान की क्लोनिंग नहीं करेंगे, अगर ऐसे करने लग जाएंगे तो फिर महत्व क्या रहेगा आदमियों का, उनको कौन पूछेगा, औरतें खुद अपनी मर्जी से क्लोनिंग कर करके बच्चे बना लेंगे। तो क्या इट इज जस्ट अ जोक, व्हाट आई मीन टू से यू अंडरस्टूड नो, क्लोनिंग इज एथिकली नॉट परमिसिबल इन ह्यूमन बीइंग, वी नीड वेरिएशन एंड व्हाई वी नीड वेरिएशन वी ऑलरेडी स्टडीड इन द यस्टरडेज क्लास, है ना। सो व्हाट इज द नीड ऑफ माय एग्जैक्ट कॉपी, व्हाट इज द नीड ऑफ माय एग्जैक्ट कॉपी टू बी मेड, मैं अपनी जिंदगी जीने के लिए इतना टाइम काफी है, मैं क्यों चाहूंगा कि मेरा बच्चा भी बिल्कुल मेरे जैसे ही बने, तो ये एथिकली इट इज नॉट अलाउड, बट पॉसिबिलिटी इज देयर। तो क्लोन का मतलब समझ गया, यू अंडरस्टूड द मीनिंग ऑफ क्लोन, क्लोनिंग क्या कहता है, दैट इज क्लोन क्या कह रहा है, दैट इज इट इज द जेनेटिकली एंड मॉर्फोलॉजिकली अलाइन ऑर्गेनिज्म, वैसे हम जेनेटिकली अकेले बोलेंगे तब भी सही है, लेकिन एनसीईआरटी में नंबर लाने हैं तो आपको मॉर्फोलॉजिकली बोलना पड़ेगा, नहीं तो आपको आधा नंबर दे देगा टीचर, उसका पूरा राइट है, ठीक है। सो दैट इज व्हाई यू हैव टू राइट द कंप्लीट आंसर। तो क्लोन समझ गए आप, ओके, लेट अस नाउ लेट अस सी हाउ वाइड स्प्रेड द असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, कौन कौन दिखाता है, विच ऑर्गन शोज असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल का क्या करना है, सफाई हो, ठीक है, क्लोन भी हो गया, अनिभा भी हो गया, ऑल बैक्टीरिया, ऑल प्रोटिस्टेंट, मोनारो बैक्टीरिया कैसे नाम है, मोनारो, फंगाई ये भी निकालते हैं, प्लांट ये भी निकालते हैं, एनिमल ये भी निकालते हैं, monarchs all they have both asexual behavior and sexual behavior but mainly it is asexual, fungi spore formation is the most common method, then fragmentation, okay, fungi sexual bhi dikhate hain, asexual bhi dikhate hain, we have studied chapter रिप्रोडक्शन ऑफ फंगाई इन किंगडम फंगाई लास्ट ईयर पढ़ा है हमने, और हमने पढ़ा था उसमें जो है दोनों तरीके होते हैं, जो केवल एक ही दिखाता है उसको हम क्या कहते हैं, ड्यू टू माइसिटिस, ठीक है, तो ड्यूटेरोमाइसिटिस और दो फंगाई विच आर ओनली वन टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन, बाकी जो है बाकी जितने भी नेस्टोमाइसिटिस बैसिलोमाइसिटिस हां जायगोमाइसिटिस जो होते हैं वो तीन
तीनों के तीनों जो है वर डूइंग और ड्यूटरोनॉमी सीरीज में भी हमने एक ही लाइन से तो डिफाइन करा था, हमने कहा था कि भैया आज नहीं कर रहे हैं, भरोसा नहीं है, इट इज लैक ऑफ आवर ऑब्जर्वेशन टूडे, यू मस्ट क्लासीफाई द टू डिफरेंट सेम फंगाई इन द टू डिफरेंट क्लासेस, ठीक है। तो फंगाई दिखाते हैं सर, कैसे दिखाएंगे, फ्रेगमेंटेशन से दिखाएंगे एंड बट क्या कहते हैं स्पोर फॉर्मेशन से दिखाएंगे। प्लांट्स में पूरी पूरी एक कैटेगरी है जिनको हम एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग प्लांट्स कहते हैं, कौन से, व्हाट आर द टू मेजर ग्रुप्स ऑफ द प्लांट्स, अरे कैसे पढ़ के आया था, इसलिए मैंने कहा था ना अगर इनको स्पर्मेटोफाइटा कहते हैं तो उनको क्या कहते हैं, हैं? ये कौन से है, ये स्पर्मेटोफाइट जो है ये फेनेरोगेम्स है और ये क्रिप्टोगेम्स है, क्रिप्टोगेम जो है, क्रिप्टोगेम जो है ये कौन कौन से तीन, दैट इज हैलोफाइटा, गैलोफाइटा, डेनोफाइटा, they were only reproduced by means of spores, इनको क्रिप्टोगेम कहा क्यों है, hidden reproductive organs, लोगों को पता ही नहीं पड़ता था, नया फर्न आ गया पर आया कहां से भाई, हमने तो बीज ही नहीं देखा, हमने तो फ्लावर ही नहीं देखा, we have not seen any flower growing, we have not seen any seed coming, then how this plant is called, and even spermatophyte or phanerogens जो हैं, they are even showing asexual reproduction by means of vegetative propagation, spore formation नहीं कर रहे है ना, पर vegetative propagation तो कर रहे हैं, from the roots, from the stems, from the leaves, from the nodes, ठीक है, तो they are even showing, तो plants को दिखा सकते हैं, and practically all the plants shows some type of asexual reproduction, not all, but एनिमल्स में भी द लोअर एनिमल जो है दे कैन शो रीजनरेशन कैपेसिटी, फ्रेगमेंटेशन कैपेसिटी, स्पॉन्जेस हैं ऑल कैन शो फ्रेगमेंटेशन, ठीक है, क्या नाम से कुछ और है लोअर ऑर्गन्स, प्लेनेरिया वी हैव स्टडीड, दे हैव एन एबिलिटी ऑफ रीजनरेशन, वी हैव स्टडीड स्टारफिश, दे हैव एन एबिलिटी ऑफ रीजनरेशन, तो दैट इज एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तो वी कैन से अगर हम ग्रुप को डिफाइन करेंगे तो कौन बचा, कौन बचा, मॉडर्न एंड प्रोटेस्टेंट फंगाई प्लांट्स एनिमल्स ऑल कैन शो, बट हु विल शो, नॉट एवरी इंडिविजुअल, वी कैन नॉट हैव नेचुरल वे ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, आर्टिफिशियल बाय क्लोनिंग हमने कहा पॉसिबल है, बाय क्लोनिंग वी कैन प्रोड्यूस, बट दैट इज एन आर्टिफिशियल मेथड एंड दैट इज अनएथिकल मेथड, अलाउड नहीं है, तरीका अच्छा नहीं है, ठीक है, बट प्रोसेस इज अवेलेबल। कितने बजे खत्म होती है मेरी क्लास, कितना हो रहा, 10 o'clock खत्म, तो ये आपको समझ आ गया, तो हाउ वाइड स्प्रेड से समझ गया, दैट इज देखिए इन प्रोटिस्टा इन मोनोरा ऑर्गन्स ऑफ द पेरेंट सेल डिवाइड इनटू टू बाय, ये इन्हें एक हल्का सा बता दिया, हम इनको डिटेल में पढ़ लेते हैं। Then, just for okay, then अब हम ले लेते हैं, that is how they shows asexual reproduction. How they shows asexual reproduction. So if we look at this diagram, binary fission in amoeba is given, very common method of reproduction. Okay, so the type of asexual reproduction which are given here, that is the binary fission and budding. We already studied about them. Binary fission is shown by a wide range of unicellular organisms belonging to monerans and protists. Okay, so they are showing binary fission and they are showing monerans. जो है आप observing कर binary monerans का तो nucleus नहीं होता. So simply their chromosomes will multiply and then they will multiply. And protists they have got nucleus. So first the nucleus will divide by mitosis. And then the cytoplasm will divide. And the binary fission, इसके अलावा multiple fission, and इसके अलावा budding. ठीक है? So they all are having practically same method. एक ही तरीका है इसके अंदर. The nucleus will divide into two. Then
if it is multiple fusion, then division will continue, number of nuclei will form, and then cytokinesis will take place. In case of budding cat, the nuclei divide into, and one of the nucleus will move toward the cell membrane, and it will push the membrane out, and a small bud will form, a bulb will form. That bud will sooner or later separate from the parent, and it will be acting as a new individual. तो ये तरीके हैं क्या नाम से बडिंग के एंड बाइनरी फ्यूजन के एंड मल्टीपल फ्यूजन के. कम टू द नेक्स्ट पेज, देखते हैं क्या लिखा है. ओके, ये देखते हैं आप क्लेमाइडोमोनास दिखा रखा है ना. क्लेमाइडोमोनास के अंदर मल्टीपल फ्यूजन हो रहा है, देखिए कितने सारे क्लेमाइडिया बन करके बाहर निकले. ठीक है, एक स्पोर टूटता है तो उसके अंदर से काफी सारे बनकर निकल रहे. देन ऑन द बी यू कैन सी दैट इज द स्पोर फॉर्मेशन. पेनिसिलिन के अंदर आप देख सकते हैं क्या, दैट इज द सेल विल गो ऑन डिवाइडिंग बाय माइटोसिस एंड ईच सेल विल देन टेक अ सर्टेन अमाउंट ऑफ साइटोप्लाज्म एंड अ सिस्ट विल फॉर्म अराउंड इट एंड एज इट मैच्योर्स एज इट डाइज इट डाइज ड्राइज इट विल गो ऑन सेपरेटिंग. तो ये ऑलरेडी है. वी आर ऑल्सो स्टडीड इन द फंगाई, देर आर डिफरेंट अदर टाइप ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दूसरे तरीके भी उसके अंदर हो सकते हैं, तो वो आप देख लीजिए. ठीक है, फिर आया ये अपना हाइड्रा. हाइड्रा में भी बर्ड दिखा रखा है. हाइड्रा इवन शो रीजनरेशन. एंड देन ये गैम्यूल्स दिखा रखे हैं इन द स्पॉन्जेस. ठीक है, ओके. ये क्लेमाइडोमोनास को इसमें क्या दिखाया, दैट इज ज़ूस्पोर्स. ज़ूस्पोर्स एंड एप्लेनोस्पोर्स आर द टू डिफरेंट टाइप ऑफ स्पोर्स वी ऑलरेडी स्टडी इन द क्लास 11. अगर उनमें फ्लैजेला मिलेंगे तो हम उसको ज़ूस्पोर कह देंगे, बिकॉज दे हैव द एबिलिटी ऑफ मूवमेंट. मूवमेंट इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ऑफ एनिमल्स, तो इसलिए उनको ऐसा नाम दे दिया. हालांकि दे आर नॉट एनिमल्स एंड जो भी है. ठीक है, क्लेमाइडोमोनास इज एक्चुअली अ प्लांट. ओके, तो ये हो गया. एंड गैम्यूल जो है वो स्पॉन्जेस के अंदर मिलेंगे. यर अगेन द न्यूक्लियस डिवाइड द नंबर ऑफ टाइम एंड इट फॉर्म्स स्पॉन्स फॉर लाइक स्ट्रक्चर एंड वो जो है गैम्यूल्स में चेंज हो जाएंगे. तो ये हो गए. तो जितने भी टाइप के ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन अपन ने पढ़े हैं, वेदर इट इज बाइनरी फ्यूजन, मल्टीपल फ्यूजन, बडिंग और स्पोर फॉर्मेशन, दे ऑल आर इन्वॉल्विंग ओनली माइटोटिक टाइप ऑफ सेल डिवीजन. ठीक है, सो जितने भी ऑपरेशन से बनेंगे दे विल बी ऑलवेज आइडेंटिकल, एग्जैक्टली आइडेंटिकल टू द पेरेंट्स एंड टू ईच अदर इवन. ठीक है, नाउ सो मेनी क्लेमाइडिया बने, ऑल द क्लेमाइडिया जो विच आर फॉर्म फ्रॉम द वन पेरेंट आर एग्जैक्टली आइडेंटिकल टू द पेरेंट एंड टू द ईच अदर. ठीक है, एक सिंपल सी बात है, मैथ्स में पढ़ना पड़ा है कि इफ ए इज इक्वल टू बी एंड ए इज इक्वल टू सी देन सी इज इक्वल टू बी आल्सो. सो इफ दिस इज अ पेरेंट एंड दीज आर द ऑफस्प्रिंग एंड वी कैन सी दीज ऑफस्प्रिंग्स आर सिमिलर टू द पेरेंट्स एंड नेचुरल पेरेंट्स सिमिलर टू वन अनदर आल्सो. ठीक है, तो वही चीज होगी यहाँ पे. तो ये अपन ने पढ़े, रूल्स कोर्स पढ़ लिए, कॉनिडिया पढ़ लिए, बर्ड्स पढ़ लिए, गैम्यूल्स पढ़ लिए. ओके, देखते हैं नेक्स्ट पेज पे जाते हैं क्या लिखा है भाई. ओके, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन. वेजिटेटिव प्रोपेगेशन आर शोन बाय द प्लांट्स थ्रू दोज वेजिटेटिव ऑर्गन्स. दीज आर द ऑर्गन्स विच आर नॉट इन्वॉल्व इन द रिप्रोडक्शन, दे आर नॉट मेड फॉर रिप्रोडक्शन. वेजिटेटिव ऑर्गन्स आर एक्चुअली मेड टू परफॉर्म द डिफरेंट काइंड ऑफ फंक्शन, दे हैव नो रोल इन रिप्रोडक्शन. बट इफ दे आर समहाउ इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स then we'll call vegetative propagation. Yaad rakhiye, we are not calling vegetative reproduction. What you are calling is vegetative propagation. Propagate karne ke liye kehte hain to grow ahead. Some propagation yesterday in class 9. Propagate karna to grow ahead. Theek hai, so there are some plants which are seasonal, there are some plants which are annual, or there may be plants which are biennial or perennial jo bhi hai. ठीक है, तो उनके अंदर ये मैकेनिज्म है कि इफ अ प्लांट डाई बिफोर देयर डेथ वो अपने नंबर बढ़ाने के लिए उनने कुछ एक मैकेनिज्म है, जैसे गाजर है, कैरेट. व्हाट हैपेंस इन द वन सीजन द वेजिटेटिव ग्रोथ टेक प्लेस एंड ऑल द फूड इज स्टोर्ड इन द कैरेट, देन द सीजन बिकम अनफेवरेबल, द टॉप प्लांट डाइज. व्हेन द फेवरेबल सीजन रिटर्न्स द कैरेट हैज गॉट फूड फ्रॉम देयर द न्यू प्लांट. ठीक है, the same is with potato. You have seen potato, the food is stored in the potato, unfavorable condition comes, the top plant dies, then the potato has got number of nodes jinko hum eyes kehte hain, aankhein. Aalu ki bhi aankhein dekhne wali nahi hoti hain. Those eyes or those nodes from where the new buds comes out, new plants comes out, so
सो वॉट इज फार्मर डज ही टेक्स पोटेटो ही सीज वेयर द आईज आर देयर एंड देन ही कट्स द पोटेटो इन सच पीसेस ये पोटेटो है It has 1 year, 1 year, 1 year, 1 year. So it will cut in such a way that each piece will have certain amount of food and 1 hour. And then it will grow in the different part of the field. So from one potato, 4 plants will grow. Ek lahsun hai, garlic, as many small garlics are there, each one of them will produce one plant. So either you keep a garlic intact, जमीन के अंदर तो क्या रहता है सीजन में आए तो देयर स्टोर द फूड इन दैट दे आर स्टेप अंडरग्राउंड फूड स्टोरेज स्टेप अनफेवरेबल कंडीशन दिस इज द लीव्स आर डाइड एंड द फेवरेबल कंडीशन अगेन द प्लांट कम सो मेनी प्लांट विल कम इन वन प्लेस देन देयर विल बी कॉम्पिटिशन एंड द फिटेस्ट विल सर्वाइव व्हाट फार्मर डज ही एक्सप्लॉइट्स द प्रॉपर्टी ऑफ प्रोपेगेशन एंड ही रिमूव्स ईच क्लो हर एक को अलग ले जाकर के वो अलग अलग जगह पर काट देगा And from there, new plants will come. Okay? So, one garlic can give rise number of plants. Okay? So, that's all for today, children. Thank you.